सास्के, ये क्या कर रहे हो? मैं अपना चक्र फोकस करने की कोशिश कर रहा था। अजीब बात है, ये तो कभी मुझसे बात नहीं करता। आखिर चल क्या रहा है? जब सकुरा यहाँ आई थी तो तुमने उससे एडवाइस मांगी थी, तो उसने तुम्हें कुछ बताया क्या? मैं तुम्हें नहीं बताने वाला। All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative. I need new friends, but it's not that quick and easy. Oh, I'm drowning, let me